स्वामी जी आप स्टाइल की बात कर रहे हैं, ये मामला गड़बड़ है। लेकिन आपके लाइफस्टाइल में खाने पीने का भी एक बहुत बड़ा मुझे लगता है कि एक रूटीन भी बना हुआ है, क्योंकि कहते हैं कि खराटे का जो संबंध है क्या वो खाने पीने से भी हो सकता है, और जो लोग नमक ज्यादा खाते हैं क्या उन्हें खराटे ज्यादा आते हैं, क्या ये सही बात है स्वामी जी? और साथ ही और खान पान का ज्यादा खाते हैं, जो मीठा ज्यादा खाते हैं, जो मैदा ज्यादा खाते हैं, जो तला हुआ ज्यादा खाते हैं, जो जंक फूड ज्यादा खाते हैं और घी तेल ज्यादा खाते हैं। घी तेल तो सीधा ही जाकर के ना अंदर जम जाता है कफ के रूप जी, इसलिए जिनको कफ कोल्ड ये सब हो ना उनको घी तेल बंद करना चाहिए, नशे करना चाहिए। और धूम नशे करिए, पंजाब वाली कुड़ी करो तुम, ये नशे करो। ये इसमें देखो मुलेठी है और मुलेठी में गाय का घी मिला देते, उसमें थोड़ी हल्दी और उसमें हम तो थोड़ा सा त्रिकुटा मिला देते हैं, थोड़ा काकड़ा सेंगी मिला देते हैं और इसका धूम नशे होता है, धूम नशे। इसको मुंह से इसको नाक से खींचते हैं। ये कोई तंबाकू नहीं, इसमें किसी भी तरह का कोई एडिक्शन इसका नहीं होता है और ये बहुत ही जबरदस्त होता है। तो ये आज सारे उपाय हमने स्नोरिंग, स्लीप एपनिया, अनिद्रा से लेकर के मोटापा से लेकर के और इसके जो अलग अलग दुष्प्रभावों तक के ये सब के लिए बता दिया। सब ऐसे सुबह उठ करके एक बार ताड़ासन, तेलिए ताड़ासन ये जरूर कर लिया करें। और यदि थोड़े शरीर में कैपेसिटी है तो एक बार सूर्य नमस्कार भी कर लेना। हमारा तो रूटीन है कम से कम 10 बार सूर्य नमस्कार करना, 200 बार भुजंगासन या दंड लगाना, और उसी से हमने अपने शरीर को साधा हुआ है। और आज मेरी बायोलॉजिकल एज 25 है। सुन लो कितने साल का हुआ हूं मैं अभी? 25। पिछले 3 साल से स्वामी जी जब से आप हमारे साथ ये कार्यक्रम कर रहे हैं, प्रिया पूजा जी को भी मुझे 25 से ऊपर जाने ही नहीं देना है। मैं ये कह रही हूँ पिछले 3 साल से जब से हम ये कार्यक्रम आपके साथ कर रहे हैं, आप 25 के ही हैं। तब भी 25 के थे, अभी भी 25 के ही है। अच्छा स्वामी जी, एक और टॉपिक ले लेते हैं। लंबे वक्त तक अगर खराटे की परेशानी हो तो बहुत सारी बीमारियां आ जाती हैं, जैसा कि अमित अभी थोड़ी देर कह रहे थे कि पूरा एक कुनबा होता है बीमारियों का। अब इसमें हाइपरटेंशन और डायबिटीज का भी बड़ा रोल है, तो संक्षेप में ही इसे कंट्रोल करने के उपाय भी आप बता दें, क्योंकि तो लाइफस्टाइल डिजीज है, इस पर लगातार प्रहार करते रहने की आवश्यकता है। हाँ, ये आपने एकदम ठीक कहा। देखो, जिनको भी ये एक बीमारी आती है ना तो एक पूरा कुटुंब, उसकी एक फैमिली होती है, एक के साथ 5-10 रहते हैं ये परस्पर। वज्रासन में बैठ के उठने बैठने के सही तरीके बता दें। जितना रीढ़ की हड्डी सही रहेगी, सीधी रहेगी, उतना ही ऑक्सीजन की सप्लाई पूरी होगी बॉडी में, फेफड़े ठीक रहेंगे, रेस्पिरेटरी तंत्र ठीक रहेगा। अब जो बता रहे हैं ये बीपी, शुगर, थायराइड, वात, पित्त, कफ, त्रिदोष के लिए 5 अभ्यास हैं। ये जरूर कर लिया करें और इतने इजी हैं, सब कर सकते हैं। ये मंडूकासन ऐसे और ऐसे भी होता है। बीपी के लिए मुक्तावटी बीपी ग्रिट, आजी पवन, उषा खुद डॉक्टर हैं, बोले जी 30 साल पहले दवाइयों के बावजूद बीपी 150, 180, 150 से नीचे नहीं आता, नीचे वाला 90, 100 से नीचे नहीं आता था, अब 70, 110 रहता है। मुक्तावटी ली, बस यही अभ्यास किए। मंडूकासन, शशकासन, ये डायबिटीज वाले इधर बैठे हुए हैं, देना भाई साहब को माइक। ये तो अमेरिका, लोग कहते हैं बीमारी बड़ी हो जाए तो अमेरिका जाएंगे, ये अमेरिका से यहाँ है। त्रिवादी साहब, कितनी थी इंसुलिन? 80 यूनिट्स। 80 यूनिट। और अब चालू है तो हाँ माइक चालू है। अब कितनी है? अब 0। और कितने दिन में हुआ ये कार्यक्रम? 4 दिन, मात्र 4 दिन में। जोरदार तालियां बजा दो भाई त्रिवेदी साहब के लिए। और 6 फीट की हाइट है, इतने मस्त। उम्र कितनी है? 72। ये लो 72 में शुगर को हरा दिया और लोग ऐसे ही बावलों की तरह भागे फिर रहे हैं इधर उधर। चलो, मंडूकासन, शशकासन, रेगुलरिटी इन्होंने सुबह बताया कि इसके लिए रेगुलर प्रैक्टिस होनी चाहिए, डिविनिटी होनी चाहिए, और जहाँ डूज और डोंट्स हमारे डिसाइड होने चाहिए, करना ही है। ऐसे ही खाना, ऐसे ही पीना, ऐसे ही जीना है। योग, आयुर्वेद, कुछ छोटी छोटी थेरापियाँ, खाना पीना, जीने का जो सलीका हम सिखाते हैं। सप्ताह में एक बार कम से कम उपवास करने के लिए बोलते हैं। बड़े रोग हो जाते हैं तो बढ़ा देते हैं। सप्ताह में एक बार नशे, एक बार उपवास, एक बार बस्ती, सबको लेनी चाहिए। बीपी के लिए मेधा बस्ती, मेधा क्वाथ से बीपी ग्रिट बस्ती। शुगर के लिए मधु ग्रिट बस्ती।
ये बस्ती दिला देते तो कर सके। वो ये मंडूकासन, योग मुद्रासन, बीपी के लिए मुक्तावटी, शुगर के लिए मधुनाशिनी, मधुग्रीट, खीरा, करेला, टमाटर का जूस पिलाते हैं, आंवला, एलोवेरा, गिलोय के साथ शुगर में। और बीपी में लौकी का जूस, अब तो मौसम बदल रहा है, जहाँ गर्मी आ चुका है जूस पी लेना, बाकी अभी थोड़ी देर सूप या सब्जी का सेवन कर लो। और बीपी शुगर एकदम नॉर्मल। ये अर्धमत्स्य इंद्रासन तो सभी कर सकते हैं। वक्रासन बहुत इजी है, इसमें थोड़ा सा श्रम करना पड़ता है, ऐसे ये। और पवन मुक्तासन, उत्तान पादासन, ये पूरा पैकेज हो गया बीपी शुगर का मेरे भाई। जी स्वामी जी, ये स्वामी जी, अमित जी, एक रिपोर्ट आई है जिसके मुताबिक कहते हैं कि सोते वक्त अगर शरीर के ऊपरी हिस्से को हल्की सी ऊंचाई दे दें, जैसे तकिया लगा दें, तो खराटे को कंट्रोल किया जा सकता है और इससे स्पाइनल प्रॉब्लम तो नहीं होगी अगर कोई ऐसा करता है तो खराटे रोकने के लिए? ना कोई दिक्कत नहीं है उसके लिए। आजकल ना ऐसे बेड आ गए हैं जो पहले हॉस्पिटल्स में होते थे, घरों में भी लोगों ने ऐसे बेड लगवा लिए हैं, या ऐसे उसके लिए थोड़े छोटे से उपाय करके इस चीज़ को कर सकते हैं। तो वो मेन बात है, देखो हम कारण का निवारण करते हैं। जो कारण है ना, वो कारण है कफ, वो कारण है रेस्पिरेटरी सिस्टम की गड़बड़ी, वो कारण है हमारे श्वसन तंत्र का और हमारे विशुद्धि चक्र का ठीक से कार्य न करना। तो इसलिए हम कहते हैं कि जिस कारण से रोग हो रहा है ना, आप कारणकारी सिद्धांत के आधार पर रोगों का निवारण करो ना। हम ये जो लिपापोती वाला कार्यक्रम है ना, हम सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट से ज़्यादा सिस्टेमिक ट्रीटमेंट पर बल देते हैं। हम कहते हैं आपका फेफड़ा अच्छा होना चाहिए, आपका श्वसन तंत्र और आपका स्वर तंत्र, श्वसन तंत्र और स्वर तंत्र ये ठीक होना चाहिए। इसके लिए मैंने ब्राह्मणी, सर्वांगासन, हलासन, वत्स्यासन, उष्टासन, भुजंगासन और सिंहासन उज्जाई बताया था। इतनी उधेड़ बुन करते हैं लोग, धर के 100 तरह के प्रयत्न करते हैं। भाई इससे अच्छा ये भस्त्रिका कर लो, इससे अच्छा कपालभाति कर लो, उज्जाई कर लो, ये थोड़ा पाइंट दबा लो, गर्म पानी पी लो, थोड़ा सा स्वासारी गोल्ड एक खाली पेट या दोनों एक एक साथ ले लो, स्वासारी गोल्ड ब्रोनकोम एक एक ले लो, थोड़ा कंठा अमृत लवंग आदि खदरा आदि बट्टी चूस लो, मुलेठी काली मिर्च लौंग मुंह में डाल के थोड़ा चूस लो। छोटे छोटे उपाय ये कर लो ना। और बिस्तरा ऊंचा नीचा करेंगे, फिर उसमें और ऊंचे नीचे, फिर थोड़े दिन के बाद रिसर्च आएगी, इससे तो बॉडी का जो है ना ब्लड का सर्कुलेशन गड़बड़ हो गया, एनर्जी का फ्लो गड़बड़ हो गया, अब तो इनके पैर सूजने लग गए। पहले कहा था सिर ऊपर करो, फिर बोला पैर ऊपर करो। तो ये ऊपर नीचे होने की बजाय जिस कारण से रोग ठीक हो रहा है उसका निवारण कर लो। बाकी टेम्परेरी तौर पर ये चीजें की जा सकती हैं जो आपने कही। लेकिन स्वामी जी अगर हार्मोनल इम्बैलेंस हो जाए तो फिर क्या किया जाए?